वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद और उससे जुड़वा शहर पिंडी में मोटर बाइक की भी सहूलत मौजूद है। आपने एक जगह से दूसरी जगह जाना है तो आप ये सहूलत अवेल कर सकते हैं। तो ये भाई साहब जो है ये मोटरसाइकिल पे हैं और सवारी इधर से उधर पहुंचाते हैं और इनके चार्जेस होते हैं। तो अब इनसे बात करते हैं, इनसे पूछते हैं कि क्या तरीक़ाकार है और किस तरह मोटर बाइक जो है वो मंगवाई जा सकती है। जी ओबर है और क्रीम है और जो है ना ये बाइकी है। ये 3 कंपनियां हैं जिसके लिए आप जो है ना अप्लाई कर सकते हैं और कहीं भी आपको जो है ना रश में आपको फौरी तौर पे वहाँ पर जा सकती है ये। और इंशाल्लाह आपको अपने मंजिल तक पहुँच जाएंगे खैर और खैरियत से। तो है भी सेफ सवारी है। तो ये आप तक एक्सेस किस तरह की जा सकती है? जिन 3 कंपनियों का आपने जिक्र किया, मतलब मैं आपके साथ जाना चाह रहा हूँ और आप मुझे नज़र नहीं आ रहे तो मुझे क्या करना होगा? आप नज़र नहीं आ रहे तो आपको जो है ना वो नेट पे चेक करना होगा। नेट को ओपन करके उसमें जो है ना बाइकी या कोई भी साइट्स को ओपन करके आप जो है ना बाइकी को ओवर को या क्रीम को मंगवा सकते हैं। तो इंशाल्लाह वो कहीं भी होगा तो आप कुछ ही मिनट में आपके पास पहुँच जाएगी। अच्छा, इसके चार्जेस क्या हैं? चार्जेस ये बहुत कम होती हैं, बहुत नॉर्मल होती हैं। अभी आप माशाल्लाह वहाँ से बैठ के आए हैं, इस्लामाबाद से बैठ के आए हैं और ये सुल्तानपुर तक आए हैं। G6 से सुल्तानपुर तक आए हैं, आपका 150 रुपये बने। तो आपको कितनी सहूलत होगी और आप टाइम से पहुंच भी गए। रश में से भी आपको निकाल के जो है ना वो सुल्तानपुर को पहुँचा दिया गया क्योंकि वहाँ पे बहुत रश होती है। अगर वो गाड़ी भी होती तो बहुत जो है आपको परेशानी होती और घंटों आपको इंतजार करना पड़ता। तो आपको इसमें से एक माकूल आमदन हो जाती है? जी वो माकूल आमदन हो जाती है। बस ये कि शाम को दाल दलिया बन जाता है, बच्चों का गुजारा हो जाता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस महंगाई के दौर में कोई इफेक्ट हुआ है जो तब्दीली की वजह से? महंगाई के दौर में ये है कि आजकल जो है ना फास्ट दौर है तो आप हर इंसान चाहता है कि घर से जब निकले ना इंसान तो पैसा आना शुरू हो जाए। तो ये माशाल्लाह बाइकी और ओबर और क्रीम ये हमें सहूलत दे रही है। हम जब घर से निकलते हैं पैसे आने शुरू हो जाते हैं, शाम तक वो बच्चों का दाल दलिया बन जाता है। तो कोई नौजवानों को मशवरा देना चाहेंगे कि वो इसको अवेल करें, बस या ट्रैवल बस या जैसे आप कर रहे हैं? हाँ जी बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है। जब भी टाइम हो आप अपना टाइम ज़ाया ना करें। अब ये तीनों को ओबर को सब क्रीम को और बाइकी को आप उसमें डाउनलोड कर लें। कोई भी है जो जिस भी आप चला सकते हैं इसको चलाएँ, इंशाल्लाह आपको कुछ आएगा ही। बहुत शुक्रिया, ये उनकी गुफ्तगू थी जो आप तक पहुंची है और उनका बहुत शुक्रिया भाई का, उन्होंने अकोमोडेट किया। बहुत शुक्रिया।